भारत एक अद्भुत यात्रा, एक ऐसा देश जो अपनी विविध संस्कृति, इतिहास और प्राकृतिक सुंदरता के लिए जाना जाता है। नमस्ते और आपका स्वागत है भारत की शानदार यात्रा में, एक ऐसी भूमि जहां हर कदम पर एक नई कहानी और नया अनुभव है। भारत सिर्फ एक देश नहीं है, ये संस्कृतियों, भाषाओं और परंपराओं का एक संगम है। हर राज्य, हर शहर अपनी एक अनूठी पहचान रखता है। इस डॉक्यूमेंट्री का उद्देश्य भारत की आत्मा को दिखाना है, माइनस वो भावना जो इस देश को इतना खास बनाती है, इसकी जीवंतता और इसकी गहराई। भारत का इतिहास हजारों साल पुराना है। ये प्राचीन विरासत और ज्ञान की भूमि है। यहाँ आपको भव्य ऐतिहासिक स्थल और किले मिलेंगे जो मुगल, राजपूत और अन्य साम्राज्यों की गौरव गाथा सुनाते हैं। और फिर आता है प्रेम का प्रतीक ताजमहल। इसकी सफेद संगमरमर की सुंदरता हर किसी को मंत्रमुग्ध कर देती है। भारत सिर्फ इतिहास ही नहीं, बल्कि अद्भुत प्राकृतिक सौंदर्य का घर भी है। उत्तर में हिमालय के ऊंचे बर्फीले पहाड़ एक अद्भुत और शांतिपूर्ण नजारा पेश करते हैं। दक्षिण में केरल के शांत बैकवाटर और वन्यजीव अभयारण्य प्रकृति प्रेमियों के लिए स्वर्ग है। भारत अपनी रंगीन संस्कृति और उत्सवों के लिए विश्व भर में प्रसिद्ध है। दिवाली की जगमगाती रोशनी हो या होली के रंग, ये त्योहार भारत की सामूहिक खुशियों और मेल जोल को दर्शाते हैं। लोक नृत्य और संगीत की झलकें आपको भारत की सांस्कृतिक विविधता और ऊर्जा से परिचित कराती हैं। अलग अलग वेशभूषा और खान पान भी भारत की विविधता का प्रमाण है। यहाँ हर स्वाद के लिए कुछ न कुछ है। प्राचीन होते हुए भी भारत एक आधुनिक और प्रगतिशील राष्ट्र है। तकनीकी प्रगति और बड़े शहरों का विकास भारत को वैश्विक मंच पर एक महत्वपूर्ण स्थान दे रहा है। युवा शक्ति और उद्यमिता भारत के भविष्य को आकार दे रहे हैं। यह ऊर्जावान और महत्वाकांक्षी पीढ़ी देश को नई ऊंचाइयों पर ले जा रही है। तो ये है भारत की एक छोटी सी झलक। भारत की सबसे बड़ी ताकत इसकी अनेकता में एकता है। यहाँ हर रंग, हर भाषा और हर विश्वास का सम्मान किया जाता है। हमें उम्मीद है कि आपको ये यात्रा पसंद आई होगी। अपने जीवन काल में कम से कम एक बार भारत आएं और इसकी सुंदरता का अनुभव करें। धन्यवाद।